जैसे ही वेल दम तोड़ती है तो पूरे समुद्र के मछलियों की लॉटरी लग जाती है। दरअसल वेल को अपनी मौत के बारे में बहुत पहले ही पता चल जाता है, इसलिए वो अपने झुंड से अलग हो जाती है और पूरी जान लगाकर अपनी जिंदगी की आखिरी डाइव लगाती है। इससे वो समुद्र की गहराई में चली जाती है। पहले तो शार्क और ईल कई दिनों तक इसकी बॉडी को खाते हैं। इसके बाद बचा कुचा गोश्त छोटी मछली और केकड़े मिलकर खाते हैं। उसके बाद ज़ॉम्बी वॉर्म्स बचे हुए हड्डियों पर एसिड छोड़ते हैं और हड्डियों में एसिड लगने की वजह से हड्डी खाद में बदल जाता है, जो समुद्र के पेड़ पौधों को 100 सालों तक जिंदा रखता है।